ये जो फैक्ट्स मैंने लिखे हैं इसमें कोई भी हाथ नहीं डालना चाहता है। इसमें फैक्ट क्या था, मैं आपको चिट्ठी के कुछ एक पैराग्राफ के बारे में इंडिविजुअली बताता हूँ। इसमें पहला पैराग्राफ है जिसमें मैंने लिखा है, आपको कोटि कोटि बधाइयाँ। यह ईश्वर की ही अनुकंपा है कि कोटि कोटि भारतवासियों ने आपको भारत के इतिहास में एक युग परिवर्तक, युग पुरुष के रूप में चुना है। भारत का इतिहास पिछले 2000 वर्षों से आहत हो रहा है। पिछले 1000 वर्षों से विदेशी शासकों ने और सरकारों ने विदेशी परस्त होने के कारण इसे बिल्कुल असहाय और विवश अवस्था में लाकर खड़ा कर दिया है। अब एक स्वदेशी सरकार आपके नेतृत्व में बनी है और आशा है कि इस इतिहास को अब न्याय मिलना चाहिए। तो ये मेरा ओपनिंग पैरा है। उसके बाद मैंने लिखा है कि आज जब एक स्वदेशी सरकार ने शपथ ग्रहण कर लिया है तो इसे ही इस कार्य का भार उठाना चाहिए एक बड़े रूप में। विगत 1000 वर्षों से ईसाई एवं मुसलमान परस्त सरकारों से कुछ भी अपेक्षा करना बेकार था। अब आपको अन्य प्राथमिकताओं के साथ इस कार्य का भी बीड़ा उठाना चाहिए और इस कार्य के लिए मैं जहाँ भी मेरी आवश्यकता है मैं समर्पित होने को तैयार हूँ। यह सेवा मेरी माँ भारत माता की है और निःशुल्क एवं निस्वार्थ भाव से इसके लिए कर्तव्यबद्ध हूँ। और इसके बाद जो है मैंने अगले पन्नों में करीब 40 पॉइंट लिखे हैं और उस पॉइंट के भी आपको थोड़ा सा बता दूं क्योंकि आपका मैटर है। इसमें कोई जाति की बात नहीं है, कोई धर्म की बात नहीं है, कोई पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं है, कोई किसी भी भाग का हो भारत का, किसी भी स्टेटस का हो। जिसने इस धरती पे जन्म लिया है ये उसकी बात है। तो इसमें लिखा है कि संस्कृत जो विश्व की सभी भाषाओं की जननी है, इसको ये बता दिया गया कि ये इंडो यूरोपियन भाषा की ब्रांच है। फिर वैदिक सभ्यता सारे विश्व की सभ्यता की जननी है, लेकिन हम लोग को पढ़ा दिया गया कि मेसोपोटामिया, मिस्र से जो है सभ्यता आई है। ज्ञान जो है ग्रीस से आया है, ग्रीक लोगों से आया है, साइंस वहाँ से आया है। और अब्राहम थे वो भारत से गए हुए थे, मोजेस वो भारत से गए हुए थे, उनकी कब्र है श्रीनगर में। जीसस वो करीब करीब 100 साल भारत में रहे, उनकी कब्र है श्रीनगर में, कश्मीर में। और यूरोप, अफ्रीका, साउथ ईस्ट में, सेंट्रल एशिया में, सब जगह भारतीय सभ्यता की झलक अभी भी मौजूद है। फिर इसमें लिखा है कि मानव और मानवता के विकास के सारे सिद्धांत बेबुनियाद हैं। न तो हमारे पूर्वज बानर आदि थे, न ही मानव गुफाओं आदि में जानवर और असभ्य जीवन यापन करते थे। ये सभी सिद्धांत उन्हें इसलिए बनाना पड़ा जो कि वे विश्व के सत्य को छुपा सकें। सच तो यह है कि 5000 वर्षों के पूर्व हम बहुत ही सभ्य, ज्ञानी और उन्नत थे। आज हम असभ्य, अज्ञानी और क्रूर बन गए हैं। तो इस तरीके से किस तरीके से मुसलमान, ईसाई शासकों ने हम लोग का धर्म परिवर्तन कराया, किस तरीके से मैकाउले ने हम लोग का एजुकेशन सिस्टम चौपट कर दिया, किस तरीके से मिल्स ने हमारे इतिहास को फैब्रिकेट कर दिया, किस तरीके से मैक्स मुलर ने संस्कृत को और वेदा को
मैनिपुलेट कर दिया, ये सब मैंने इसमें लिखा है। लेकिन उनकी तरफ से जब कोई जवाब नहीं आया तो मैं समझ गया कि इसमें ये सब भी लिखा है कि किस तरीके से भारत के जितने भी मॉन्यूमेंट हैं जिसके बनाने वाले हम जानते हैं कि मुसलमान शासक हैं, एक भी किसी मुसलमान ने नहीं बनाया है। ना ताजमहल, ना लाल किला, ना आगरे का किला, ना फतेहपुर सीकरी, ना कुतुब मीनार, एक भी नहीं बनाया है। सारे के सारे उन्होंने ज़बरदस्ती अपने कब्जे में करके, अंग्रेज़ों ने एक आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट खोल करके इसको फैब्रिकेट किया है। इसका ओनरशिप मुगलों को दिखाया है। बहुत बड़ा रैकेट है। नहीं तो मेरे को मैं इस काम में इतना क्यों पीछे पड़ता। आप सोचिए, मेरा इंटरनेशनल ट्रेडिंग का बिजनेस था, मेरे कई देशों में अपने ऑफिस थे और बहुत अच्छी कमाई होती थी। मैंने उस काम से संन्यास क्यों लिया? क्योंकि मैंने जो खोज की थी वो मैं चाहता था कि देश के लोगों तक पहुँचे, नहीं पहुँचा पाया। उस समय कुछ ऐसी परिस्थिति आ गई और उस समय की जो सरकार थी, मालूम है वो मेरी पुस्तक तो बैन कर ही देती, साथ में मेरे को विक्टिमाइज भी किया जाता। लेकिन 2014 में जब ये गवर्नमेंट आई बीजेपी की, तो मैंने सोचा कि अब होगा कुछ। लेकिन अब मेरे को समझ में आ गया है कि ये लोग भी कुछ कर नहीं सकते हैं। मैं बिल्कुल एकदम दोष नहीं देता हूँ, ये कर नहीं सकते हैं। क्योंकि आज जो है, मान लीजिए बीजेपी या मोदी जी बोलें कि जीसस की कब्र श्रीनगर में है, तो क्या होगा? दुनिया में एक बड़ा रिपल होगा। वेस्ट वाले क्या बोलेंगे, वेटिकन क्या बोलेंगे, क्रिश्चियंस क्या बोलेंगे, भारत के क्रिश्चियंस क्या बोलेंगे, भारत के मुसलमान किस तरीके से बिहेव करेंगे, हिंदूज किस तरीके से बिहेव करेंगे। तो ये कौन पॉलिटिशियन, कौन मिनिस्टर, कौन डिपार्टमेंट इसमें अपना हाथ डालना चाहेगा? आज जो है आगरे का ताजमहल, मैक्सिमम लोगों को पता है कि ये मुसलमानी कंस्ट्रक्शन नहीं है। ये जो हम लोग जानते हैं कि 20 साल लगाने ताजमहल बनाने को, वो 20 साल लगे थे ताजमहल को रिपेयर करने में, और इसमें से सारी मूर्तियाँ और हिंदू सिंबल साइंस को निकाल के वहाँ पे कुरान की आयतें वगैरह खुदवाने में, इसमें लगे थे 20 साल। सारा ये इतिहास में दर्ज है, ये जो इनके क्रॉनिकल है, मुसलमानों के क्रॉनिकल हैं, उसमें सारा लिखा हुआ है कि किस तरीके से उसको 5 गांव दे करके उन्होंने ये ताजमहल लिया। मेरे को नाम याद नहीं आ रहा है, तो सारा उसमें दर्ज है। लेकिन उन ब्रिटिश लोगों ने इसको बना दिया, मुसलमान भी जो है हाँ हाँ करके ले लिए। तो ये सब कैसे हुआ, ये किस तरीके से लॉर्ड कनिंघम ने किया, सारा मेरे रिसर्च का पार्ट है। तो जब इस चिट्ठी का भी जवाब नहीं आया, तो फिर मैंने अब और एक दूसरी पुस्तक लिखी है, वो है ये भारत माता की आत्मा की आवाज़। तो ये आपके लिए है, आप ज़रूर इस पुस्तक को पढ़िएगा। और इसके बारे में आपकी कोई भी राय है, कोई भी सुझाव है, कोई भी इस काम को आगे बढ़ाना चाहता है, मैं सबका स्वागत करता हूँ। क्योंकि ये मेरा काम नहीं है, सबका काम है, आप सबका काम है। इसमें मेरे को कोई मुनाफा नहीं है। मैं किसी ब्रांड की पब्लिसिटी नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी पार्टी की पब्लिसिटी नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी रिलीजन की पब्लिसिटी नहीं कर रहा हूँ। आप लोग सोचिए मेरा क्या इंटरेस्ट है। भगवान ने तो मेरे को सब कुछ दे दिया है, मेरे को कोई कुछ दे तो भी मेरे पास लेने की जगह नहीं है। क्या चाहे, भगवान ने मेरे को सुख, शांति, खुशी दे दी है, इससे ज़्यादा मेरे को क्या चाहिए। तो आपसे निवेदन है कि आप, मेरी वेबसाइट है www.gloriesofindia.info, मेरी पर्सनल वेबसाइट है www.dineshrawat.live, और एक मेरी वेबसाइट है जिसमें मैं ये सारे दुनिया में जो इतिहास और साइंस के जो मिथ्या हैं उसको फोकस करके इंटरनेशनल ऑडियंस के लिए बनाया है। उसका नाम है lies.co.in, LIES, लाइज माने झूठ, .co.in। आप लोग जुड़िए, मुझे आपकी आवश्यकता है। तो आपसे यही निवेदन है, ये वीडियो को देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के संग शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और एक मिशन बनाइए। क्योंकि हम लोग को
इसको अनऑफिशियल हिस्ट्री की तरीके से ले जाना पड़ेगा। ऑफिशियल हिस्ट्री तो वो है जो टेक्स्ट बुक में है, जो एनसीईआरटी के उसमें है, वो तो चेंज होगा नहीं। वो चेंज होने में जो उनको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, वो डॉक्यूमेंट अभी कहाँ से आएंगे, कैसे आएंगे, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स तो सारे फैब्रिकेट किए गए हैं, सारे मैनिपुलेट कर दिए गए हैं, डिस्ट्रॉय कर दिए, तो डॉक्यूमेंट तो मिलेंगे नहीं। तो अब इसको जो है हर एक इंसान को समझना चाहिए कि भले ही हमको क्लास स्कूल में ये पढ़ाया जाता है, भले ही हमको ये थ्योरी में ये बताया गया है, लेकिन इसके पीछे सत्य नहीं है, कोई तथ्य नहीं है। तो इसको एक अनऑफिशियल हिस्ट्री के हिसाब से चलने दें, और इसको अगर कोई भी चैलेंज करता है तो मैं चैलेंज लेने को तैयार हूँ। मैं जो भी कुछ बोलता हूँ उसके पीछे प्रॉपर रिसर्च है, और मेरा रिसर्च ये नहीं कि लाइब्रेरी में बैठ कर के 20 किताबों को लेकर के मैंने रिसर्च करके लिख दिया, नहीं। उन स्थलों पे गया हूँ, मैं जीसस की कब्र में गया हूँ, मैं ताजमहल में जब रेस्ट्रिक्शंस नहीं थे तब जा कर के मैंने सारे फोटो ली हैं, मैं कितने पुराने इतिहासकारों से मिला हूँ। तो मैं ज़्यादा इसको बढ़ाना नहीं चाहता हूँ, तो आपसे नम्र निवेदन फिर से है कि जुड़िए, ये भारत माता की आत्मा की आवाज़ है। धन्यवाद।